तोता रोज ब्रोकली खाते खाते बोर हो जाता है, तो वो तय करता है कि अब खुद उगाएगा। वो सड़क के किनारे एक खेत बना देता है और उसमें ब्रोकली के बीज बोता है। हर दिन पानी डालता है, गाना गाता है और सूरज को घूरता है। कुछ ही दिनों में खेत लहलहाने लगता है। वो खुश होकर टोकरी में भरकर पूरे शहर में बांटने निकलता है। सब बच्चे मजे से ब्रोकली खाते हैं। तभी एक ट्रैक्टर आता है और पूरा खेत कुचल देता है। तोता लौटता है, देखता है और रोने लगता है।